स्लिप्ड डिस्क है, L4 L5 का दर्द बढ़ता जा रहा है और डॉक्टर ने कहा सर्जरी करनी पड़ेगी। तो ठहरिए, क्योंकि मिडास फिजियो केयर में हर दर्द का इलाज है बिना सर्जरी के। यहाँ हम उपयोग करते हैं एडवांस्ड थेरेपी जैसे डीकम्प्रेशन मशीन, लेजर थेरेपी, मैग्नेटो मशीन, कपिंग थेरेपी, एक्यूपंक्चर और मैनुअल थेरेपी, जो आपको दोबारा ले जाती हैं पेन फ्री लाइफ की ओर। मिडास फिजियो केयर, जहां इलाज है भरोसे से और बिना सर्जरी के। So book your appointment. Call us now.